अस्सलाम गाइस, कैसे हैं आप सब। उम्मीद करती हूँ कि आप सब कैसे होंगे। चलिए फिर अपना व्लॉग स्टार्ट करते हैं गाइस। अब आ चुका है मेरा नाश्ता, तो इसको मैं आपको अपना नाश्ता दिखाती हूँ। ये रहा मेरा नाश्ता, एक मग में चाय और एक मग में देख सकते हैं आप चाय और एक अंडा और 2 slice bread. 3 hours later. Can you move it along? I'm all out of time cards. गाइस यहाँ पर आप देख सकते हैं ये सारे माल्टे, क्योंकि जो है आज मैं अकेले बैठ के खा रही हूँ। ओके, माय फर्स्ट ऑरेंज ओपन। Few moments later. ओके फाइनली गाइस मैंने माल्टे खा लिए हैं और ये रहे छिलके बचे बूटे। ओके तो फाइनली हमने माल्टे खा लिए और आपको छिलके भी दिखा दिए। ओके तो मैं अभी आपको झूले की बहुत लंबी तार दिखाती हूँ फिर से। जो है कीले जो है ना, जो हमारी टूट गई थी, इसीलिए जो है मैंने ये जुगाड़ लगाया है। फिर पूछो दिमाग तो अच्छा ही है, तो उससे दिमाग से लगता गलत काम कर रहा है। ओके तो झूला आपको दिखा दूँ तो ये देखिए, ये है मेरा झूला, मेरी हर रोज़ की मेहनत। कभी कभी अगर मैंने इसको ऊंचा करना होता है तो मैं इनको हटा के ऊंचा कर लेती हूँ, कभी नीचे तो कभी नीचे कर लेती हूँ। बस अभी जो है ना नया झूला लेने वाले हैं हम। इस झूले को हम फिर तोड़ देंगे, नहीं तो काम आ जाएगा जी। ये भी झूला लेते हैं, चेक करते हैं, आपको दिखाते हैं। ओके बैठ जाओ। फाइनली हम अभी बैठे नहीं है गाइस, 2 मिनट अभी बैठ जाएंगे। 1 मिनट, अभी भी हम रेडी नहीं हैं बैठने के लिए। ला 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 ला, push down, push down, पीछे पीछे पीछे, oh god, पीछे पीछे पीछे, oh god, पीछे पीछे पीछे, oh god, oh my god, मुझे डर लग रहा है, मुझे बहुत तेज, मुझे झूले से मुझे डर लगता है। आपने डर गया ना, मुझे बता डरिए। वैसे आप कह रहे होंगे कि कटिंग में बहुत बुरी लगी हूँ। वैसे जो मुझे भी, मैं कल थोड़ी बुरी लग रही थी। ये देखिए टकली लग रही हूँ मैं, ऐसे अच्छी लगती हूँ या ऐसे, कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइएगा। मैं तो अपने आप को ऐसे सीधा पसंद करूँगी। ओके गाइस अब रिबन खींचते हैं और ये बैठे हम। ओके गो 1 2 3, 1 2 3, oh my god, ओह पता लगा। फिर से लेते हैं। ओके ओके घर में सन्नाटा हुआ है, आपने देखा घर में बहुत ज़्यादा सन्नाटा हुआ है।
क्यों? क्योंकि जो है सब लोग ऊपर आ चुके हैं और फाइनली सबने खा लिए हैं माल्टे। मतलब पहले जो है मैंने ही शुरू किए थे, उसके बाद मेरी दूसरी ने, फिर तीसरी ने, फिर चौथे ने, फिर पाँचवें ने, फिर छठवें ने। हम जो है 6 लोग हैं इस घर के अंदर। मम्मी पापा का सॉरी मम्मा पापा का और मेरा और उनसे बड़ी सिस्टर का अलग मैं एक ही कमरा है। और जो है हमारी सबसे बड़ी सिस्टर जो है इंडिया को दिखाया तो हम उसको बाहर सुलाते हैं, क्योंकि वो कहती है मुझे अकेले में ना अच्छा लगता है। हम कहते हैं सेहन में सो जा करो, तो वो सेहन में सोती है। और मेरा जो ब्रदर है आज सुबह मुझसे साथ लेटी हुई थी, तो उसने लैपटॉप ऑन किया था, तो मैं लैपटॉप में देख रही थी उसके साथ, इसलिए वो जो है इस वक्त सोया हुआ है, इसलिए मैं उसको परेशान नहीं करूँगी। इसी ओके, तो झूला झूले 1 2 3 गो। बस फिर से करते हैं बहुत तेज। अब हम बहुत तेज लेंगे गाइस। 1 2 3 1 2 3 1 2 3 फुल्ली हो जाऊँ। अभी गोली घूमना। ओह माय गॉड गाइस, मैं जो है मैं बहुत डर से गई। मैं जो है ना मेरा पेट है ना, उसके अंदर मेरा गदगदारी हो गई थी। जब मैंने देखा ना तो कोई कीड़ा भी नहीं, कुछ भी नहीं। मैं को पता नहीं क्या हो गया। ओके, तो फिर ऊपर आ चुके हैं। तो आज का व्लॉग हम इधर ख़त्म करते हैं। मेरे चैनल को लाइक, माय चैनल को लाइक एंड सब्सक्राइब, माय बैकिंग टू वन अभी मत भूलिएगा। ओके।